जानू हम कब तक ऐसे ही छुप छुप के मिलते रहेंगे, चलो शादी कर लेते हैं। नहीं गोटिया, तुम्हें पता है ना मैं शादीशुदा हूँ। हाँ तो छोड़ दे अपने नल्ले पति को। चलो अब बस करो गोटिया, उनके आने का टाइम हो गया, अब जाओ। अरे सुनती है, गेट खोल। देखो वो आगे, तुम जाओ थोड़ी देर और जानू। अरे सो गई क्या, गेट खोल। गोटिया वो अंदर आए उससे पहले छुप जाओ। अरे कहाँ जाऊँ, अरे बाप रे यही घुस जाता हूँ। अरे खुल जा। ए जी आइए, मैं खाना लगा देती हूँ। किससे बातें कर रही थी, कौन है अंदर? अरे उधर कमरे में तो कोई नहीं है, मत जाओ। अरे रुक तो सही, कौन है रे अंदर, बाहर निकल जा चुपचाप। ए जी मैं बोल रही हूँ ना, कोई नहीं है। अरे हट, देख जो भी है बाहर निकल जा, नहीं तो हाथ पाँव बिखेर दूंगा। तेरी तो आगे पकड़ में साला। बोल क्या कर रहा था अंदर? भाई साहब मैं तो सिलेंडर लगाने आया था। आज तेरा सिलेंडर फाड़ूंगा मैं।